विधान का मकसद है क्या फ्रेटर्निटी देश में भाईचारा बढ़ा, क्या देश के लोगों को इकोनॉमिकल सोशल पॉलिटिकल जस्टिस मिल रहा है, क्या लोग ऐसा अनुभव कर रहे हैं, क्या देश में बोलने की आज़ादी बढ़ी है या और कम हुई है, या देश में समानता बढ़ी है क्या असमानता बढ़ी है इकोनॉमिकली। इनसे साबित होता है ये फ्रॉड साबित हुए। ये लोग चंद व्यापारियों को साथ दे के सारी खदान सारी चीज़ें उनको बेच के उसी में से 2 नंबर और दूसरा पैसा लेके उसी से बीजेपी आरएसएस की बिल्डिंगें खड़ी कर रहे हैं और देश के एमएलए एमपीओ को खरीद के अपनी सरकारें बना रहे हैं।